बॉलीवुड के सुपरस्टार अभिनेता सलमान खान इन दिनों बिग बॉस सीजन 12 को लेकर काफी ज्यादा सुर्खियों का विषय बने हुए हैं। और इसी बीच लव यात्री के लीड एक्टर आयुष शर्मा रविवार को बिग बॉस सीजन 12 के सेट पर नजर आने वाले हैं। आयुष शर्मा अपनी फिल्म का प्रमोशन करने के लिए बिग बॉस हाउस में आएंगे। शो का एपिसोड शुरू होने से पहले मेकर्स ने आयुष शर्मा का एक टीजर वीडियो कलर्स के वेरीफाइड ट्विटर हैंडल पर शेयर किया है, जिसमें सलमान खान आयुष शर्मा को वर्कआउट सिखा रहे हैं और उन्हें बॉडी बनाने के नए नए टिप्स भी दे रहे हैं। सलमान खान का ये वीडियो काफी ज्यादा पसंद किया जा रहा है। इस वीडियो की अगर बात करें तो वीडियो की शुरुआत में सलमान खान जिम के अंदर बैक वर्कआउट करते हुए नजर आते हैं। उसी वक्त आयुष शर्मा भी वहां पहुंच जाते हैं, जिसके बाद सलमान खान आयुष शर्मा से कहते हैं कि उन्हें बैक वर्कआउट करना चाहिए क्योंकि लोग पीठ पीछे बहुत बुराइयां करते हैं। इसके साथ सलमान खान को टिप्स देते हुए कहा कि बॉडी बनाओ लेकिन शिवाशीष जितने कसे हुए कपड़े मत पहनो कि जेब में रखा सिक्का भी नजर आ जाए। वहीं आयुष शर्मा की अगर फिल्म लव यात्री की बात करें तो लव यात्री की फिल्म को 5 अक्टूबर को रिलीज किया जाना है और अब तक इस फिल्म से जुड़े हमने गाने और ट्रेलर देखे हैं। तो जाहिर सी बात है फिल्म भी लोगों को काफी ज्यादा पसंद आने वाली है। वहीं पर खबरों की माने तो लव यात्री फिल्म में सलमान खान का भी कोई ना कोई रोल होने वाला है। फिलहाल इस बात की अभी कोई जानकारी नहीं मिल पाई है, लेकिन सलमान खान के बैनर तले इस फिल्म को बनाया तो जाहिर सी बात है कि सलमान खान का भी इस फिल्म में होना मुमकिन माना जा रहा है।